डांस कर रहे हो लोग, इन नालायकों की वीडियो बना रहे हैं। डांस कर रहे हो लोग। चल। अरे हमारे घास का गडूला है इतना बड़ा। हमारा घर है, ये हमारी बोतल है। पानी भरने जा रहे हैं। ये हमारा घर है। अब बोलो दीदी। मैं क्या बोलूं? गाइस ये हमारा गांव है, ये हमारी बोतल है और हम पानी भर रहे हैं। अरे सुम्पाल भाई जी है, आगे बढ़ रहा है। इनसे मिलो। ये हमारे चैतराम चचा है जो कि बहुत